السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں آج کے درس کا عنوان ہوگا جنگ بدر میں مجبوروں کے لیے معافی کا اعلان۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انسانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے، چاہے وہ مسلمان ہو یا مسلمان نہ ہو، سب کی ہدایت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں کرتے تھے اور ہمیشہ اپنی امت کی آپ کو فکر ہوا کرتی تھی۔ زندگی میں کبھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی انسان سے انتقام نہیں لیا، حتیٰ کہ اگر کوئی شخص شخصی طور پر آپ کو پریشان کرتا تھا، آپ کو تکلیف دیتا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے درگزر کرتے تھے، اسے معاف کر دیتے تھے۔ حتیٰ کہ جب جنگ ہوتی تھی، جنگ کے میدان میں سامنے والے شخص کو آدمی کبھی معاف نہیں کرتا، جب تلواریں چل رہی ہوں اور ایک دوسرے پر حملہ ہو رہا ہو، جنگ بھڑک چکی ہو، تو عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ سامنے چاہے جو مرے، میرا کام ہے صرف مارنا، قتل ہونے والا مرد ہو، عورت ہو، بوڑھا ہو، بچہ ہو، کوئی بھی ہو، ایک انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں جتنی زیادہ تعداد میں لاشیں گراؤں گا اتنا ہی میرا رعب اور دبدبا ہوگا اور اسی میں میری جیت ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی جنگ کرنے میں پہل نہیں کی، لیکن جس وقت آپ نے مدینہ منورہ میں ایک نظام بنا لیا، ایک حکومت بنا لی، آپ کی سلطنت بن گئی، وہاں اسلامی قوانین نافذ کر دیے گئے، امن کا اعلان کر دیا گیا، جتنی قومیں اس شہر میں رہتی تھی، مسلمان، غیر مسلم، یہودی، منافق، ان تمام لوگوں کے لیے امن کا اعلان کر دیا گیا، کسی پر ظلم نہیں ہوگا، کسی پر زیادتی نہیں ہوگی، کسی پر زبردستی نہیں کی جائے گی دین میں داخل کرنے کے لیے، اور ہر شخص کو دنیاوی اس کا حق دیا جائے گا۔ جب اس طرح سے امن والا ملک قائم ہو جانے کے بعد پھر مکے والے اگر اس ملک پر، اس شہر پر حملہ کرتے ہیں، تو ظاہر سے بات ہے اپنے ملک کی حفاظت کے لیے ہر شخص کو لڑنے کی، مقابلہ کرنے کی اجازت ہے۔ بس یہی وجہ تھی کہ اس کی وجہ سے جنگ بدر واقع ہو گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے مقام پر جس وقت ایک گھمسان لڑائی چل رہی تھی، دو طرف سے لوگ ایک دوسرے پر حملہ کر رہے تھے، تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کا خاص طور پر خیال رکھا کہ لوگوں کا خامخواہ قتل نہ ہو، جہاں تک ہو سکے انسانوں کا قتل ہونے سے اپنے آپ کو بچا لیں، اگر گرفتاری ممکن ہے تو گرفتار کر لیں مگر قتل نہ کریں۔ اگر کوئی شخص لڑائی کرتے کرتے تھک گیا، ہار گیا، نیت تھی سامنے والوں کو مارنے کی لیکن اب خوف میں مبتلا ہو گیا، بھاگ جانا چاہتا ہے، اس کو چھوڑ دو، چلے جانے دو۔ اس کو کوئی شخص اگر سامنے آ کر کہتا ہے کہ میں آپ سے لڑنا نہیں چاہتا ہوں، معاف کر دو اس کو۔
यहाँ तक कि आपने ऐसे लोगों के चेहरों को देखा जंग के मैदान में, जिन्हें देखकर ये लगता था कि ये हमसे लड़ने के लिए नहीं आए हैं। मक्के के जालिमों ने, कुफारे मक्का ने, उनके सरदारों ने इन लोगों को ज़बरदस्ती बांध कर लाया हुआ है, ढकेला हुआ है जंग के मैदान में। चलिए तादाद बढ़ाइए, लड़ाई कीजिए, हमारा साथ दीजिए, मदीने वालों पर हमला कीजिए। वो नहीं चाहते थे हमला करना, वो नहीं चाहते थे जंग करना, फिर भी तादाद बढ़ाने के लिए, ताकत में इजाफा करने के लिए ऐसे लोगों को लाया गया। तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, इन्नी कद अरफ्तु अन्न रिजालम मिन बनी हाशिम वगैरहिम कद उखरिजू करहन या कुरहन ला हाजत लहुम बिक़िताला फमन लक अहदम मिन बनी हाशिम फला यक्तुलहु। मैं देख रहा हूँ कि बनु हाशिम के कुछ लोग, बनु हाशिम नबी का ख़ानदान था, बनु हाशिम के कुछ ऐसे लोग इस जंग के मैदान में नज़र आ रहे हैं, वो हमसे जंग करने के लिए नहीं आए हैं, लेकिन मजबूरन उस पार्टी में हैं इस वक्त, क्योंकि उन्होंने मुसलमान इस्लाम कबूल नहीं किया हुआ है। अपने सरदारों से खौफ और रुअब में उनके साथ खड़े हैं, उनके हाथों में तलवारें ज़रूर हैं, लेकिन दिल नहीं मानता कि वो हमसे मुकाबला करें। तो आपने सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम से कहा, बनु हाशिम को कहीं आप देखें मैदान में, आमना सामना अगर अचानक हो जाए तो खबरदार उन पर तलवार न उठाना, उन्हें मारने की कोशिश न करना। फमन लक्य अहदम मिन बनी हाशिम फला यक्तुलु, बनु हाशिम में कोई भी आपको मिल जाए मत कत्ल करो, उसको छोड़ दो, वो काफिर है, हमें कत्ल नहीं करना चाहता है। तो भी नबी ने कहा हम उसे कत्ल नहीं करेंगे, हाँ गनहाना कि हमारे हाथों में आ जाए तब भी, वो हमारे सामने मजबूर हो गया तब भी, हम फतेह याब हो गए, वो शिकस्त खा गए तब भी हम उसे कत्ल नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा काम कत्ल करना नहीं है, लोगों को सही राह दिखाना है। ओमन लक या अबुल बुख्तरी बुख्तरी बिन हाशिम फला यक्तुल हो, अबुल बुख्तरी बिन हिशाम अगर कहीं नजर आए जंग के मैदान में उसे भी कत्ल मत करो, वो भी काफिर था। नबी ने फरमाया उसे भी कत्ल मत करो, क्योंकि बड़ा हमदर्दी इंसान है, जंग के मैदान में आया कैसे हो, ज़रूर उसको खींच कर लाया गया है, वो नहीं लड़ना चाहता है हम लोगों से। उमन लकिया अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब फला यक्तुल हो, अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब मेरे चचा, क्या मेरे चचा मुझसे लड़ने के लिए मक्का से इधर आएंगे, लिहाजा मेरे चचा कहीं नजर आ जाए उन्हें कत्ल ना करना। अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु अभी मुसलमान नहीं हुए थे, मक्का ही में थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना आ गए, सहाबा रजी अल्लाह ताला अन्हुम आ गए, अब्बास वहीं मौजूद थे, लेकिन जंगे बदर में हाजिर रहे, मक्के वालों की तरफ से जंग के मैदान में उस फौज में शरीक थे। नबी ने देखा मेरे चचा भी मौजूद हैं, तो आपने फरमाया उमन लकिल अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब फला अक्तुल, उसे उन्हें कत्ल ना करना, क्योंकि मेरे चचा कभी मुझे कत्ल करने या मेरे लोगों को जिसको मैं पसंद करता हूँ, जिन्हें मैं चाहता हूँ, मेरे चचा कभी उन्हें मारने नहीं आएंगे, क्योंकि उन्हें मुझसे मोहब्बत है, जिनसे मैं मोहब्बत करता हूँ उन्हें भी उनसे मोहब्बत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग के मैदान में सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम इस बात की ताकीद कर दी। इससे साफ जाहिर होता है कि आपने इशारा कर दिया था कि जो खामखा आप पर हमला करे, आपको मारना चाहे, वही कत्ल का हकदार होगा, बस वही कत्ल का हकदार होगा, और आपको अपनी जान की हिफाजत करना है। तो दुनिया तो ये निज़ाम जानती है कि अपनी जान की हिफाजत करने के लिए आप सामने वाले पर हमला कर सकते हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ऐलान किया तो उस वक्त अबू हुज़ैफ़ा बिन उतबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस सहाबा के दरमियान मौजूद थे,
उन्होंने ऐलान सुनने के बाद कहा, अनकतुल आबा आना व अबना आना व इखवान आना व आशीरत आना व नतरुकुल अब्बास। क्या अजीब ऐलान है, हम अपने बाप दादा को, बच्चों को, रिश्तेदारों को, भाइयों को, उनको कत्ल करें और अब्बास को छोड़ दें नबी के चचा होने की वजह से। हमारे खानदान के कितने लोग हैं जो काफिरों के दरमियान मौजूद हैं, हम जंग कर रहे हैं, उनका कत्ल कर रहे हैं और अब्बास को हम छोड़ दें इसलिए कि वो नबी के चचा हैं। अबू हुज़ैफ़ा बिन उतबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ऐसी बात कही, उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को पता चला, नाराज़ हो गए। नबी ने कहा है कि इनको माफ़ कर दो, इन्हें छोड़ दो, इसलिए कि वो जंग करने नहीं आए हैं। आपका भाई अगर उधर आया हुआ है तो वो आपको मारने के लिए आया है, वो मजबूर होकर नहीं आया। आपका कोई चचा आया हुआ है तो वो आप पर हमला करने के लिए आया हुआ है, दुश्मनी की आग उसके दिल में भड़क रही है, लेकिन अब्बास का वो हाल नहीं है। फ़र्क है दोनों में। और नबी ने जब कह दिया, उनके लिए माफ़ी का ऐलान कर दिया, तो फिर भी अबू हुज़ैफ़ा मेरे नबी के चचा का कत्ल करना चाहते हैं। उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, या रसूल अल्लाह दानी फली अज़रिब उनुकहु बिस्सैफ़ फवल्लाहि लक़द नाफ़क। ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इजाज़त दीजिए, मैं इस मुनाफिक की गर्दन उड़ा देता हूँ। ऐसा लगता है कि ये मुनाफिक हो गए हैं। नबी का फरमान आने के बाद हमने तो ये अहद किया हुआ है कि नबी जो कहेंगे उस पर हम अमल करेंगे। नबी ने हमसे कह दिया कि इनको मारना नहीं है, इनको परेशान नहीं करना है, बस यही तो हमारा ईमान है। आप हाकिम हैं हमारे, आपका हुक्म हमारे लिए काफ़ी है। इसके बावजूद भी वो मुखालफत करना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि ऐसा लगता है कि इनके दिल में निफाक दाखिल हो गया है। अबू हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सारी ज़िंदगी अपने उस जुमले पर मलाल रहा कि मैंने क्यों ऐसा कह दिया था। मारा तो नहीं उन्होंने, वो हरकत तो नहीं की थी, लेकिन ज़ुबान से वो कह दिया था। सारी ज़िंदगी उन्हें तकलीफ़, ये जुमला तकलीफ़ देता रहा, क्यों मैंने नबी की शान में गुस्ताखी कर दी, क्यों मैंने नबी के फरमान के बाद फिर अब्बास पर हमला करने की बात कही। वो कहते हैं कि मुझे ज़िंदगी में बस यही चाहत थी कि किस तरह से मेरे उस जुमले का कफ़ारा अदा होगा। और उन्हें ऐसा लगता था कि शहादत ही है जो मेरे उस जुमले का कफ़ारा होगी। और हकीकत में हुआ भी ऐसा कि वो एक जंग में शहीद भी हो गए रज़ी अल्लाह ताला अन्। अबुल बुख्तरी को भी कत्ल करने से मना किया गया था। अबुल बुख्तरी बिन हिशाम मुसलमान नहीं हुए थे, काफिर थे, लेकिन मक्का मुकर्रमा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ कभी इन्होंने दुश्मनी नहीं की। एक अच्छे इंसान थे, नबी के साथ अच्छा सलूक किया करते थे, कभी भी इन्होंने नबी के खिलाफ कोई हरकत नहीं की थी। यहाँ तक जब काबे के अंदर बायकॉट का ऐलान लटका दिया गया था, मुसलमानों का बायकॉट कर दिया गया, शहब अबी तालिब में 3 साल तक तड़पने लगे थे, ये अबुल बुख्तरी बिन हिशाम ये वो शख्स है जो मक्का में रहकर घर घर जाकर अपने दोस्तों से कहता था, कैसे हैं आप अपने घर में सोएं, अपने भी बच्चों के दरमियान में रहें, खाएं पिएं, और हमारे शहर के लोग, मोहम्मद और उसके साथी घर से बाहर आसमान के नीचे सोएं, उनके पास न खाने के लिए खाना हो, न पीने के लिए पानी हो, कैसे आपकी ज़िंदगी गुजर रही है, कैसे आपको नींद आती होगी, शर्म नहीं है थोड़ी भी, अपने ही गांव के लोगों के साथ ये सलूक हम करेंगे। ठीक है उनका मज़हब अलग है, हमारा मज़हब अलग है, लेकिन हमारे ही लोग हैं ना, हमारे पड़ोसी हैं, हमारे करीबी लोग हैं। इस तरह से लोगों के दिलों में गैरत जगाई उन्होंने, और फिर एक बड़ी टीम तैयार की और बायकॉट का खात्मा कर दिया गया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस चीज़ को याद करते थे।
कि बायकाट को ख़त्म करने वाले यही लोग थे, मक्का के लोग। अबुल मुख्तरी बिन हिशाम उस जंग के मैदान में थे कि मुजज़्ज़र बिन ज़ियाद अल बलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अचानक उनके सामने चले गए। उन्होंने देखा लड़ाई चल रही है और सामने अबुल मुख्तरी बिन हिशाम मौजूद है। तो मुजज़्ज़र बिन ज़ियाद ने रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, या अबुल मुख्तरी इन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़द नहाना अन क़त्लिक, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें आपको कत्ल करने से मना कर दिया है, आप हमारे सामने मत आओ, किसी और जगह चले जाओ, जंग चल रही है, तलवारें हाथों में हैं, लोग भिड़े हुए हैं। अचानक वो सामने आ गए, कहा नबी ने मुझे हमें आपको कत्ल करने से मना किया, चले जाओ हमारे सामने से, मत आइए हमारे सामने। तो अबुल मुख्तरी बिन हिशाम ने कहा, वो ज़मीली और मेरे दोस्त। अबुल मुख्तरी बिन हिशाम अपने दोस्त के साथ मिलकर जंग कर रहे थे, वो और उनके दोस्त साथ में थे। उन्होंने कहा मुझे कत्ल नहीं करोगे लेकिन मेरे दोस्त को भी कत्ल नहीं करना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि नहीं, आपके दोस्त के बारे में कुछ नहीं कहा नबी ने, आपके बारे में कहा है, आप अगर सामने आ गए तो हम आपको माफ कर देंगे लेकिन आपका दोस्त अगर सामने आ गया तो उसे माफ नहीं किया जाएगा। अबुल मुख्तरी बिन हिशाम ने कहा, वल्लाह इदन लामूतन आना वह हुआ जमीन, कसम अल्लाह की मैं नहीं चाहता कि मेरे दोस्त को कत्ल कर दिया जाए और मैं बच जाऊं, मैं और मेरा दोस्त हम लड़ते रहेंगे और एक साथ मरेंगे। अबुल मुख्तरी बिन हिशाम का ये कहना था, मुजज़्ज़र बिन ज़ियाद अल बलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फिर उनसे लड़ने लगे और अबुल मुख्तरी बिन हिशाम का कत्ल हो गया। यहाँ माफ़ी का ऐलान किया गया था लेकिन इसके बावजूद भी वो आगे बढ़ रहे थे, वरना उनके लिए माफ़ी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह से जंग के मैदान में बाकायदा जंग ठंडी करने, जंग में लोगों के हालात को देखकर माफ़ कर देने, इस चीज़ का ऐलान किया, कोशिश की थी, क्योंकि आप जानते थे कि ये वक्ती तौर के लोग हैं, अभी थोड़ी देर इनके दिलों में गुस्सा है, नफ़रतें हैं, जब इन्हें इस्लाम की हकीकत मालूम हो जाएगी ये सही हो जाएंगे, थोड़े ही दिन की बात है। उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु का क्या हाल था, हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु का क्या हाल था, कैसे कैसे लोग वहाँ जिनके दिलों के अंदर बाकायदा इस्लाम से नफरत थी, नहीं जानते थे इस्लाम को, इसलिए अदावतें थी, जान गए तो मुसलमान हो गए, इन्हें भी नहीं पता है इसलिए हमारे सामने लड़ने के लिए आए हुए हैं, इन्हें भी इल्म हो जाएगा तो ये भी इस्लाम में दाखिल हो जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा काफिरों से इस्लाम की उम्मीदें रखी हैं और इस बात की तमन्ना की कि हम हमेशा इनको दावत देते रहेंगे और हमें उम्मीद है कि ये कौम मुसलमान होगी। इतनी अदावत के बावजूद, इतनी दुश्मनियों के बावजूद, इतनी तकलीफ़ों के बावजूद नबी इन काफिरों से इस्लाम की उम्मीद रखते हैं, दावत देने की ख्वाहिश रखते हैं, उन्हें भरोसा होता है कि हम कामयाब होंगे इनको दावत देने में, ये इस्लाम में दाखिल होंगे। ये पैगाम है दुनिया के मुसलमानों के लिए, ख़ास तौर पर हमारे मुल्क के मुसलमानों के लिए। कोई भी काफिर चाहे जितनी दुश्मनी हो उसके दिल के अंदर इस्लाम के लिए, हमारी जिम्मेदारी है इस्लाम उस घर तक पहुँचाने की। इस्लाम उसके घर तक पहुँचेगा, उसके कानों में दाखिल होगा, बड़े से बड़ा आदि यानी दुश्मन शख्स, बड़े से बड़ा मुखालिफ हो इस्लाम का, मुसलमानों का, इस्लामी तालीमात को सुनने के बाद वो कभी भी बगावत नहीं कर सकता, फिर मुखालफत नहीं कर सकता। जब वैसे लोग नबी के ज़माने में मुसलमान हो गए तो आज के ज़माने के लोगों में इस्लाम क्यों नहीं आ सकता है। आज हमें, हमारी जिम्मेदारी है, हम देख रहे हैं कि एक छोटा सा मसला हुआ, पूरे मुल्क में, पूरी दुनिया में जंगल की आग की तरह फैला दिया गया। नबी की शान में गुस्ताखी हो रही थी, अब उसके फैलाने की वजह से मुसलमानों की जानों पर हमले, मुसलमानों के घर बर्बाद,
छोटी सी मुसीबत एक बड़ी मुसीबत में तब्दील हो गई, मुसलमानों की अपनी जुबानों की वजह से, मुसलमानों के अपनी हरकतों की वजह से। एक बुरा इंसान बुराई करता है उसका मतलब यह नहीं कि हम दूसरे शहर के अंदर आग लगा दें। अगर नबी चाहते कि मक्के वालों ने हम पर जुल्म किया है तो मदीने के अतराफ के काफिरों को मार देते थे, वो भी काफिर। कभी आपने ऐसा नहीं किया क्योंकि वहां तो आपकी हुकूमत थी। मदीने के अतराफ में काफिर थे, यहूदी भी थे, मदीना शहर के अंदर भी गैर मुस्लिम मौजूद थे। मक्के वाले काफिर हैं, वो हम पर हमला कर रहे हैं, उन्हें हमें हमसे दुश्मनी है, तो आप इसका बदला इनसे भी ले सकते थे, आपने ऐसा नहीं किया। जो शख्स अबू जहल अगर आपको तकलीफ दिया देता था तो आप अबू जहल के लिए बद्दुआ आपने किया, उसको मारने का हुक्म दिया। अबू जहल के साथ दूसरे लोग थे जिन्होंने आपको तकलीफ नहीं दिया, वो तकलीफ देना भी नहीं चाहते थे, मजबूरन जंग के मैदान में खड़े थे तलवारें लेकर, तब भी आपने उनके लिए माफी का ऐलान कर दिया। हिंदुस्तान के अंदर चंद ऐसे लोग हैं जिनको इस्लाम से नफरत है, बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें इस्लाम से कोई सरोकार नहीं है, जिन्हें मुसलमानों से कोई नफरत नहीं है, वो बस अपनी जिंदगी जीना चाहते हैं। और हम इतनी बड़ी तादाद के लोगों के साथ बुरा बर्ताव नहीं कर सकते, हमारे अखलाक का इम्तिहान होता है ऐसे वक्त में, अखलाक का इम्तिहान, हमारी तालीमात का इम्तिहान, नबी की सीरत का इम्तिहान, कि जवाब में हम कौन सा किरदार निभाते हैं, कौन सा रवैया अपनाते हैं, यही तो इम्तिहान है। मुसीबत में, परेशानी में, अदावतों में, जंग के मैदानों में हमारा इम्तिहान होता है, और ये हमारा इम्तिहान हो रहा है। हम कोशिश इस बात की करें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ते हैं तो इस तरह के वाकयात को सुनने के बाद अपने साथियों को, अपने रिश्तेदार, अपने अफराद, अपना जो सर्कल होता है, ऐसे लोगों का जहन बनाएं ताकि मुल्क में हालात खुशगवार रहें, हर जगह, हर महल्ले, हर इलाके में मुसलमानों को जाने में कोई तकलीफ ना हो, किसी भी जगह मुसलमान जाए आसानी से वहाँ दीन की दावत देकर आ सके, किसी भी महल्ले में चला जाए क्योंकि दुश्मनी ना होगी तो दीन की दावत में आसानी होगी, दुश्मनियाँ बढ़ती चली जाएगी, दीन का काम ठप पड़ जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।